हेलो गाइस, वेलकम टू मैन्यूर एजुकेशन। सो ऑल द लॉ एंट्रेंस एस्पिरेंट्स, जितने भी स्टूडेंट्स एलसैट इंडिया के एग्जामिनेशन को टारगेट कर रहे हैं, विच इज़ लॉ स्कूल एडमिशन टेस्ट, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने ऑलरेडी क्लैट एलिट के प्रिपरेशन स्टार्ट कर दी है। एंड अपकमिंग जो एमएच लॉ सिटी की एग्ज़ाम होने वाली है इन 2024 मार्च में, उसके लिए भी काफ़ी स्टूडेंट्स प्रिपरेशन कर रहे हैं। सो इस वाई नॉट आप एलसेट का अटैम्प्ट दो या फिर आप एलसेट का एग्ज़ाम लिखो, बिकॉज बहुत ही ज़्यादा अच्छा ऑप्शन होता है गाइस। अगर आप एक बैकअप प्लान लेके चल रहे हो, एक से ज़्यादा एंट्रेंस एग्जाम अटेम्प्ट करने का प्लान कर रहे हो, सो यस, जितने भी स्टूडेंट्स आप एलसेट के लिए प्लान कर रहे हैं या एलसेट के बारे में जानना चाहते हैं, सो इस वीडियो में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है अबाउट द एलसेट, अबाउट द एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, अबाउट द रजिस्ट्रेशन फी, अबाउट द एग्जामिनेशन डेट्स, रजिस्ट्रेशन डेडलाइंस, अबाउट द स्कोर एक्सेप्टिंग कॉलेजेस, अबाउट पेपर पैटर्न, मार्किंग सिस्टम and the score accepting colleges as well. So stay connected with me till the end in this video, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत informative होने वाली है। Also guys, before we begin, we have an important announcement to put forward that all the law entrance related videos will be only available on Maneuver Law Entrance channel. So hit the subscribe button right away to get notified about all the latest videos on Maneuver Law Entrance. And if you are watching this video on Maneuver Education, make sure to subscribe Maneuver Law Entrance channel. इसका जो link है आपको description में मिल जाएगा, and you all can also see a glimpse of all these updates. All you have to do is follow us on Facebook, Instagram, and you all can also join our Telegram channel as well. Apart from this, we have also launched the batches. So for all these entrance exam, you all can join us for the live class for 8828581455. All you have to do is call on this number. For classroom coaching, you all can obviously visit our centers at Vasai, Dadar, Borivali, Thane, Andheri, and Pune centers also coming soon. So stay tuned for this as well. You also get access to video lectures, mock test, books, mentorship strategy, and a lot more to ace your entrance exam in the first attempt. Now, let's understand first about the LSAT test administrator. So yes guys, the LSAT India test administrator is person VUE. So guys, this is the LSAT India test administrator. This has been a pioneer in computer-based testing industry for decades, delivering up to 19 million certifications and licensure exams annually in every industry, from academia to admissions to IT and to healthcare. So they are the global leaders in developing and delivering high-stakes examinations via the world's most comprehensive network of test centers, as well as online testing in all over 180 countries. Their leadership in assessment industry is a result of collaborative partnerships with broad range of clients, from leading technology firms to governments and to regulatory agencies. So guys, person VUE is nothing but a test administrator. They take care of the assessments about the high stake examinations, and they are one of the leading assessment industry as well. Now guys, understanding about the LSAT examinations. So this exam is specifically developed for the use by law colleges in India. So LSAT ka jo score hai, law colleges jo India mein hai, wo accept karne wali hai. So LSAT India test for high level reading, informal reasoning, deductive reasoning skills. So these acquired critical thinking skills are essential to succeed in both law college and in practice of law as well. The LSAT India will be offered twice, once in the month of January and then again in the month of June. So guys, May June mein jo hai fluctuation hota hai, and this will be administered online. Guys, aage hum iske important dates and registration dates ke bare mein bhi janna chahte hai. So jitne bhi students ab plan kar rahe hai January 2024 attempt or May 2024 attempt, registration स्टार्ट हो गई है गाइस, एग्जामिनेशन का डेट भी आ गया है. सो आपकी जो रजिस्ट्रेशन है एलसेट के लिए स्टार्ट हो गई थी 14th of August 2023. जनवरी 2024 का अटेम्प्ट जितने भी स्टूडेंट्स दे रहे हैं, सो आपकी जो रजिस्ट्रेशन जनवरी 2024 के अटेम्प्ट के लिए क्लोज होने वाली है, दैट विल बी ऑन 10th of January 2024. आपकी जो एग्जाम शेड्यूलिंग आप कर सकते हो, दैट इज़ इन बिटवीन 10th December to 12th January 2024. एंड एग्जामिनेशन जो आपकी होने वाली है, दैट विल बी हेल्ड इन बिटवीन 20th to 21st January 2024. आपका स्कोर कार्ड कब रिलीज होने वाला है गाइज, इसके बारे में नोटिफिकेशन जल्दी पब्लिश हो जाएगी. मई 2024 का अटैम्प्ट जितने भी स्टूडेंट्स प्लान कर रहे हैं, सो रजिस्ट्रेशन इसकी क्लोज होने वाली है 2nd of May 2024. एंड आप जो इसके लिए रजिस्ट्रेशन अभी कर सकते हो, फॉर्म फिल कर सकते हो. एग्जामिनेशन जो इसकी होने वाली है वो होगी 16th to 19th May 2024. एंड आपका जो स्कोर कार्ड का नोटिफिकेशन है वो जो है वेबसाइट पर ऑफिशियली पब्लिश हो जाएगा. नेक्स्ट गाइस,
अबाउट द रजिस्ट्रेशन फीस. सो यहाँ पे एलसीए 2024 जनवरी का अटेम्प्ट जितने भी स्टूडेंट्स देने वाले हैं वो जो रजिस्ट्रेशन फीस उनके लिए होने वाली है दैट विल बी अराउंड 3,999, दैट विल बी अराउंड 4,000 रुपीज़. एंड यहाँ पे आप देख सकते हो मई का अटेम्प्ट जितने भी स्टूडेंट्स देने का प्लान कर रहे हैं दैट इज़ इन 2024, रजिस्ट्रेशन फी अगेन इज़ द सेम, दैट इज़ 3,999 रुपीज़. एंड यहाँ पे दोनों भी अटेम्प्ट की जो फीस है दैट इज़ 7,998 रुपीज़. पेमेंट गाइज आप कर सकते हो क्रेडिट कार्ड के थ्रू, डेबिट कार्ड के थ्रू, इंटरनेट बैंकिंग, वॉलेट और कैश कार्ड, इन ऑप्शंस के थ्रू, इन फॉर्म्स के थ्रू जो है आप पेमेंट कर सकते हो. अब देख लेते हैं गाइज एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में. सो एलसीएट इंडिया एग्जाम में एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फॉर 5 years LLB के प्रोग्राम की अगर हम बात करें, सो अगर आप 10+2 आपने पास किया दैट इज़ आप 12th पास हो और इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन, या फिर जो है आप अपीयर कर रहे हो एग्जामिनेशन के लिए, रिजल्ट्स का वेट कर रहे हो गाइज, तो आप भी एलिजिबल हो. अपार्ट फ्रॉम दिस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फॉर एलसीएट इंडिया 3-year LLB क्राइटेरिया सेज द कैंडिडेट हैविंग अ बैचलर डिग्री इन एनी स्ट्रीम फ्रॉम अ रिकग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी. अगर आप ग्रेजुएट हो, आपके पास बैचलर डिग्री है, जितने भी स्टूडेंट्स जो है रिजल्ट का वेट कर रहे हैं फाइनल ईयर एग्जामिनेशन का, सो वो भी एलिजिबल है यहाँ पे. एलसीएट इंडिया PG एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें, सो गाइस आपके पास होना चाहिए LLB डिग्री फ्रॉम अ रिकग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी और कॉलेज. जितने भी स्टूडेंट्स जो है अगेन रिजल्ट्स का वेट कर रहे हैं आप भी अप्लाई यहाँ पे कर सकते हो. नेक्स्ट अबाउट द पेपर पैटर्न एंड मार्किंग सिस्टम. सो गाइज यहाँ पे जो है आपका पेपर डिवाइडेड है एनालिटिकल रीजनिंग सेक्शन में, लॉजिकल रीजनिंग 1, लॉजिकल रीजनिंग 2, एंड यहाँ पे जो है नेक्स्ट रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन. टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस अगर हम बात करें एनालिटिकल रीजनिंग के लिए सो वो है 23, लॉजिकल रीजनिंग के लिए जो है 22 क्वेश्चंस है, लॉजिकल रीजनिंग 2 के लिए 22 क्वेश्चंस है, एंड रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के लिए यहाँ पे 24 क्वेश्चंस है. तो टोटल यहाँ पे आपको 92 क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं. ड्यूरेशंस जो है यहाँ पे सेक्शन वाइज आपको दिया गया दैट इज 35 मिनट्स ईच, एंड टोटल जो आपका ड्यूरेशन होने वाला है दैट इज़ 2 hours 20 minutes का है आपका पेपर होने वाला है. यहाँ पे जो है नेगेटिव मार्किंग नहीं रहने वाली है, सो ये साइड इज़ अ प्लस पॉइंट. अगेन गाइज वेबसाइट जो है आपको चेक करते रहना है इनकेस अगर कोई अपडेट या कोई चेंजेस होता है. चैनल को भी सब्सक्राइब करके रख लो गाइज, किसी भी तरह की अपडेट्स के लिए हम आपको यहाँ पे नोटिफाई कर देंगे. नेक्स्ट अबाउट द स्कोर्स. सो गाइज यहाँ पे जो है परसेंटाइल फॉर्मेट में जो कि स्कोर आता है आपका, बट यहाँ पे इन्होंने क्लियरली मेंशन किया है गाइज दैट यू विल रिसीव अ स्केल स्कोर बिटवीन 420 and 480 as well as a percentile rank. While you receive credit for correct answer, there is no negative marking. जैसे कि गाइस हमने डिस्कस किया नेगेटिव मार्किंग नहीं है अब ना कि कोई पेनल्टी है फॉर इनकरेक्ट responses. सो यस गाइस अकॉर्डिंगली बी श्योर टू सेव सम टाइम एट दी एंड फॉर ईच सेक्शन टू कम्प्लीट एनी अनआंसर्ड क्वेश्चंस. कोई भी अगर आपने सेक्शन या क्वेश्चन मिस कर दिया है गाइस आप उसको एंड में भी कम्प्लीट कर सकते हो, बिकॉज यहाँ पे जो आपको एक प्लस पॉइंट एडवांटेज मिल रहा है जो कि नेगेटिव मार्किंग का नहीं है. सो यस यू कैन टेक योर टाइम एंड सॉल्व योर questions. You may take the exam more than once during the administration window and you may have your best scores sent to the preferred colleges for admission. So again guys यहाँ पे एक और आपको advantage देखने को मिल जाता है कि आप जो है यहाँ पे एक से ज़्यादा बार जो है exam attempt कर सकते हो administration window के दौरान, एंड आपका जो best score होगा वो जो है preferred college को भेजा जाएगा. So yes guys LSAT entrance एग्जामिनेशन आपको ज़रूर लिखना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे आपके लिए जो है काफ़ी सारी अपॉर्चुनिटीज़ एंड चांसेस जो है इंक्रीज हो जाते हैं टॉप लॉ कॉलेजेस में एडमिशन लेने के लिए. नेक्स्ट हम देख लेते हैं कि कौन से कॉलेजेस, कौन से इंस्टीट्यूट्स है, यूनिवर्सिटीज़ है जो एलसीएट इंडिया का स्कोर एक्सेप्ट करती है. सो ऑफिशियली गाइस वेबसाइट पे यहाँ पे 2 कॉलेजेस इन्होंने मेंशन कर दी है. यहाँ पे आप उनके पार्टिसिपेटिंग इंस्टीट्यूट्स में चेक कर सकते हो, एसोसिएटेड लॉ कॉलेजेस आप देख सकते हो. सो यहाँ पे जो 2 कॉलेजेस मेंशन हुई है वेबसाइट पे जो एलसीएट का स्कोर एक्सेप्ट कर रही है दैट इज़ जिंदल ग्लोबल लॉ स्कूल विच इज़ वन ऑफ द बेस्ट लॉ कॉलेजेस गाइज. आप ज़रूर से इस कॉलेज की वेबसाइट पे जाकर सारी इन्फॉर्मेशन ले सकते हो. एंड नेक्स्ट जो कॉलेज लिस्ट हुई है दैट इज़ विनायका मिशन्स लॉ स्कूल. और भी गाइज यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है दैट ऑल बी कॉलेजेस जो एसोसिएटेड लॉ कॉलेजेस है वेबसाइट पे अपडेट हो जाएगी. सो यस आगे जो और कॉलेजेस है वो भी हम देख लेते हैं गाइज. जो एलसैक ग्लोबल लॉ अलायंसेज मेंबर्स की जो कॉलेजेस है दैट इज़ जागरण लेक सिटी यूनिवर्सिटी स्कूल ऑफ लॉ, IFMI लॉ स्कूल, विजय भूमि स्कूल ऑफ लॉ, किरीट पी मेहता स्कूल ऑफ लॉ, MIT वर्ल्ड पीस यूनिवर्सिटी फैकल्टी ऑफ लॉ, UPS देहरादून, बेनिट यूनिवर्सिटी, अलायंस यूनिवर्सिटी, गैस इन यूनिवर्सिटीज़ का आपने नाम तो सुना ही होगा, BML मुंजल यूनिवर्सिटी, देन वी हैव दक्षा फेलोशिप, GD गोएका यूनिवर्सिटी, प्रेसिडेंसी यूनिवर्सिटी. सो ये सारी जो कॉलेजेस है, ये सारी जो यूनिवर्सिटीज़ है गाइस एलसैक ग्लोबल लॉ अलायंसेज के मेंबर्स हैं, एंड कैन डेफिनेटली अप्लाई इन दीज इंस्टीट्यूट्स. फिर भी गाइस आई वुड हाईली रिकमेंड कि एक बार इनकी वेबसाइट, कॉलेजेस की वेबसाइट ज़रूर विजिट कर लेना दैट स्टिल इफ दे आर एक्सेप्टिंग द एलसैट स्कोर और नॉट, क्योंकि अगर आप
वीडियो काफ़ी बाद में देख रहे हो, सो हो सकता है कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में, कुछ अफिलिएटेड कॉलेजेस में, पार्टिसिपेटिंग इंस्टीट्यूट में चेंजेस देखने को मिले. सो अगेन गाइज आई एम रिपीटिंग, बिकॉज दिस इज प्योरली रिसर्च बेस्ड डेटा, मेक श्योर डेट यू विजिट द कॉलेज ऑफिशियल वेबसाइट टू गेट द अपडेटेड इन्फॉर्मेशन. अगर हम यहाँ पे एलसेट इंडिया अफिलिएटेड कॉलेजेस की बात करें गाइस, सो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है VIT AP स्कूल ऑफ लॉ, देन वी हैव कलिंगा यूनिवर्सिटी, एशियन लॉ स्कूल, शोबे डीम्ड यूनिवर्सिटी, गीतम स्कूल ऑफ लॉ, इंदौर इंस्टीट्यूट ऑफ लॉ, ILM यूनिवर्सिटी, मोदी यूनिवर्सिटी, ISBR लॉ कॉलेज. सो यस गाइस, इन सारी जो है टॉप लॉ कॉलेजेस में आपको जो है एडमिशन लेने का चांस मिलता है इफ़ यू अटेम्प्ट द एलसेट एग्जामिनेशन एंड यू स्कोर गुड परसेंटाइल. सो यस गाइस, मेक श्योर डेट आप एलसेट का एग्जामिनेशन जरूर अटेम्प्ट करो बाकी सारे लॉ एग्जाम्स के साथ, बिकॉज एक बैकअप प्लान लेकर चलना बहुत ही ज़्यादा अच्छा आइडिया होता है. एक से ज़्यादा एंट्रेंस एग्जाम्स आपको ज़रूर लिखने चाहिए गाइस, इससे यह होता है कि आपका ईयर वेस्ट नहीं होता है एंड आपके जो है चांसेस ओपन अप हो जाते हैं, क्योंकि आप काफ़ी सारे एंट्रेंस एग्जाम्स के लिए अटेम्प्ट कर लेते हो. सो आपके जो है जहाँ पे चांसेस इंक्रीज हो जाता है कि इसी साल आपका एडमिशन एक अच्छे लॉ स्कूल में हो जाए. सो यस गाइस, दैट वाज इट अबाउट द एलसेट 2024 एग्जामिनेशन. गाइस फिर भी अगर कोई डाउट एंड क्वेरी आप डेफिनेटली कमेंट कर सकते हो एंड विल डेफिनेटली गेट बैक टू यू. ऑल्सो मेक श्योर टू शेयर दिस वीडियो विद ऑल योर फ्रेंड्स जिनको आप जानते हो जो लॉ एंट्रेंस की प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर जो एलसेट के बारे में जानना चाहता है. सो यस गाइस, ऐसे ही और वीडियोस के लिए मेक श्योर सब्सक्राइब मेनू अवर लॉ एंट्रेंस चैनल, एंड अंटिल देन आई विल सी यू इन द नेक्स्ट अपकमिंग वीडियो.